नमस्कार मित्रों, सर्दियों का आगमन हो चुका है। सर्दियों में सूखी खांसी होना स्वाभाविक है। सूखी खांसी के लिए होम्योपैथी में बहुत सी दवाएं हैं। इन दवाओं का प्रयोग मरीज के लक्षणों के अनुसार होता है। सूखी खांसी के लिए मुख्यतः स्पॉन्जिया टोस्टा, ब्रायनिया अल्बा, ड्रोसेरा, र्यूमेक्स, बेलेडोना, कॉकस आदि दवाओं का प्रयोग किया जाता है। इन दवाओं के प्रयोग से सूखी खांसी में लाभ होता है। इन दवाओं का प्रयोग चिकित्सक की सलाह से करना चाहिए। आशा करता हूँ यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इस हेल्दी होम्योपैथी टिप को अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।